हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू अनदर मेकिंग वीडियो। आज हमने बनाया है फ्रेंची पिस्तौल। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए और आपका अगर कोई सवाल हो तो कमेंट कीजिए। तो दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे।